मालेगावच्या हिस्ट्री सीटर मोटरसायकल चोरट्याला आझादनगर पोलिसांनी बेड्या ठोकल्या असून त्याच्या ताब्यातील मोटरसायकलसह सा इतर तीन मोटरसायकल मिळवण्यात आझादनगर पोलिसांना यश आलं आहे त्याच्याकडील चारही मोटरसायकल मिळून दीड लाख रुपयांचा मुद्देमाल पोलिसांनी हस्तगत केला आहे चोरट्याविरोधात आझादनगर पोलीस स्टेशन येथे गुन्हाही दाखल करण्यात आला आहे इजाज अहमद रियाज अहमद वय चौतीस वर्ष राहणार मालेगाव असे चोरट्याचे नाव असून त्याच्या विरोधात मालेगावसह इतर भागात विविध पोलीस स्टेशनमध्ये मोटरसायकल चोरीचे गुन्हे दाखल आहेत सदरच्या चोरट्याकडून आणखी मोटरसायकल चोरीचे गुन्हे उघड होण्याची दाट शक्यता असल्याची माहिती पोलिसांनी प्रसारमाध्यमांशी बोलताना दिली आहे एक आझाद नगर पोलीस स्टेशन सेवन नोव्हेंबर टू थाउजंड ट्वेंटी बाईक चोरी का गुन्हा दाखल था तो उसका डिटेक्शन कल आज़ाद नगर पुलिस स्टेशन उसका डी बी स्टाफ ने किया था कल तो उसमें हम हमारा जो मेन कंप्लेंट था उसमें हमारा एक मोटरसाइकिल गया हुआ था बट तो कल जो आरोपी को हमने पकड़ने के बाद उसके पास चार मोटरसाइकिल मिली है तो उसमें एक मोटरसाइकिल है हमारा गुना का हमने रिकवर किया है और एक मोटरसाइकिल है वो नासिक ज़िला का मालागाँव मालागाँव के अंदर आज़ाद नगर पुलिस स्टेशन का वो गुना है एंड वो गुने में रिकवर्ड है एंड दो अदर मोटरसाइकिल्स अभी भी हमको इन्फॉर्मेशन नहीं है किसका है उसके लिए हमें वायरलेस करने वाला है एंड उस पर पता चलेगा आपको कहाँ कहाँ मोटरसाइकिल है तो ये जो हमने पकड़ा है आरोपी वो मालेगाँव का है एक पावरवाड़ी पुलिस स्टेशन है मालेगाँव में तो उसमें हिस्ट्री शीटर है उसके अगेंस्ट ऑलरेडी थ्री का गुना ऑलरेडी दाखिल है एंड हमारा आज़ाद नगर पुलिस स्टेशन में अभी जो दाखिल हुआ गुना वो भी आ, अभी हुआ है तो इस कार्रवाई माननीय पुलिस अधीक्षक या अपर पुलिस अधीक्षक सरंच आदर्श गाइडेंस के अंडर हुआ है तो मैं इस कार्रवाई के ऊपर आज जो चार्ज नवीन चार्ज लिया है हमारा पी आई साहब एंड ए पी आई बोर्ड से एंड उसका डी डी पी जो है उसको शुभेच्छा देता हूँ सदरची कारवाई जिल्हा पोलीस अधीक्षक श्रीकांत दिवरे अपर पोलीस अधीक्षक किशोर उपविभागीय पोलीस अधिकारी तथा सहाय्य पोलीस अधीक्षक ऋषिकेश रेड्डी यांच्या मार्गदर्शनाखाली आझाद नगर पोलीस स्टेशनचे पोलीस निरीक्षक निवृत्ती पवार यांच्या नेतृत्वात पथकानं केली आहे प्रतिनिधी पवन मराठे माझा महाराष्ट्र न्यूज धुळे